अरे जेम्स, मुझे छोड़ दो। अरे चलो यार, जल्दी से मैसेज लेजर लाइट को पुचकी को दिखाई और मैसेज भेजती हूँ। चलो मैं इस पानी को फेंक देता हूँ। पुचकी की दोस्त मैसेज देने आई थी ना, आप नहीं बचेगी। अरे यार, ये क्या, जेम्स तो देख लिया। अब जेम्स तो गया, अब जल्दी से इसको इधर रख देता हूँ और अपने सीड को फेंक इनके ऊपर कूदते कूदते जाती हूँ। ओह ये क्या, इधर तो केले का छिलका था। अब मैं गई। पूछ कि तुम अपने दोस्त के साथ घूमने जाना है तो मैं तुम्हें 3 टास्क दूंगा। तुम कर दी तो वह जा सकती हो। तो पहले टास्क तुम्हें इस पानी को छोड़ना होगा। चलो, मेरे पास तो एक चीज है, ये ले अब फूट गया। दूसरा टास्क तुम्हें केचप को इस पेपर से उठाना होगा और एक बूंद भी नहीं दिखना चाहिए। चलो, मेरा वह वाला ट्रिक कब काम आएगा। अब जल्दी से इस पर रखकर इसको हिच्ची हूँ। हो गया, ये देखो। यह तुमने कैसे किया। तीसरा टास्क तुम्हें मेरे लिए एक बुक बनाना होगा। उसे खोलते ही ढेर सारा तितली उड़ाना चाहिए। वह कर दी तो यह BMW का आकर तुम्हारा हो जाएगा। चलो करो। ये तो बहुत मुश्किल है, कोई बात नहीं, पहले किया था। आप लोग मेसी के फैन हो या रोनाल्डो के फैन? मेसी के फैन वीडियो को लाइक करें, रोनाल्डो के फैन वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट में CR7 है जेम्स। ये देखो।